सो गाइस अभी मैं हूँ ब्लोमैक कस्टम पीसी पे एंड जैसे कि आप लोग देख सकते हो हम लोगों ने यहाँ पे काफी सारे यूज ग्राफिक कार्ड लगा दिए हैं। तो भैया सबसे पहले 1050 Ti का रेट बता दो। ये पड़ेगा 5500 1 मंथ वारंटी के साथ। 5500 1 मंथ वारंटी। ओके, ये कौन सा है? ये 1660 सुपर पड़ेगा 10500 के साथ। 10500। ये वाला? ये 2060 सुपर ये पड़ेगा आपको 13500। 13500 जी। ओके, ये वाला कौन सा है? ये 4060 3 इयर्स वारंटी एंड 24,000। 24,000 रुपीज में 3 इयर्स वारंटी। 3 इयर्स वारंटी। यस। ओके, एंड बाकी सारे ग्राफिक कार्ड के लिए हम लोगों ने एक डेडिकेटेड लॉन्ग वीडियो बनाई, तो अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप लोग जाके वो वाली वीडियो चेकआउट कर सकते हो।